गला खराब हो आपका और आपको कफिंग हो रही हो तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको देखना है कि गले में इरिटेशन हो रही है, बलगम है या पेन है। इरिटेशन है तो हमें कोई भी एंटीहिस्टामिन लेनी चाहिए, और पेन हो रही है तो उसके लिए आप लोगों को पेन किलर यूज़ करनी चाहिए। कोई भी आप पेन किलर यूज़ कर सकते हैं, एटलीस्ट 1000 मिलीग्राम। पैराडोल, जैसा कि पैराडोल है, उसकी 2 टैबलेट्स आप यूज़ कर सकते हैं। आपकी पेन भी रिलीफ हो जाएगी और एंटीहिस्टामिन से आपकी गले की खराश भी ठीक हो जाएगी। उसमें आपको थोड़ी-सी नींद ज़रूर आएगी। लेकिन दूसरा ये आपको होम रेमेडी की तरफ जाना चाहिए। होम रेमेडी में आपको गार्गल्स करने चाहिए, जो कि साल्ट के साथ 1 ग्लास पानी में साल्ट डालें, हाफ टेबल स्पून साल्ट डाल के उसकी आप गार्गल्स कर सकते हैं।